एक छोटा सा क्यूट पपी एक टंकी से पानी पी रहा होता है। तभी एक इंसान आता है और बिना वजह उस दांतने लगता है। उसके दोस्त छोटे पपीज जो आसपास खड़े होते हैं उसकी हालत देखकर हंसने लगते हैं। बेचारा पपी उदास हो जाता है और रोना शुरू कर देता है। लेकिन वहीं से उसकी जिंदगी की नई कहानी शुरू होती है। वो पपी हिम्मत करता है और पैसे कमाना शुरू करता है। कभी एसी रिपेयर करता है, कभी कार वॉश करता है, कभी स्कूटर वॉश करता है। दिन ब दिन वो अपने दुम पर बहुत पैसे कमा लेता है। और एक दिन वो पपी अपनी कंपनी खोलता है। रोड पर एक दुकान बनाता है और एक बोर्ड पर लिखा होता है, फ्री वाटर फॉर ऑल एनिमल्स।